अजी भाई क्या कर रहे हैं आप? मैं तो कुछ नहीं कर रहा हूँ, ये आप कर रहे हो सारा कुछ। असल में गाड़ी के कुछ नए हैंडल्स ठीक नहीं थे, तो हमने कहा वो खुद ही हम कर लेते हैं, इतना हमें भी कुछ आता है। ठीक है, तो उस्ताद भी यहाँ पर थे, इनसे भी हम मशवरा ले रहे हैं। तो अभी हैंडल खोल के फिर इसको रिपेयर करा के फिर दोबारा फिट कर देंगे। अब ये चारों बस 3 दरवाजे निकल चुके हैं, बाकी आखिरी बचा हुआ है, वो निकाल के फिर जाएंगे मैकेनिक के पास। अच्छा, आखिरी के बारे में उस्ताद के उसको नहीं निकाला, वो जैन फिटिंग होगा शायद, उसमें इतना कुछ वो नहीं है। आप क्या कहते हैं? देखते हैं। ठीक है, आप उसको ट्राई करके देखिए। चलो, अल्लाह हाफ़िज़।